फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू के वीडियोस पे। तो चलिए आज अमेज़न से मंगाया हुआ देख सकते हैं ये बॉक्स कंटेंट। इसके अंदर स्पोर्ट्स शू है और रनिंग शू भी है। ये दोनों एक ही शू है जो कि आप देख सकते हैं। ये एक जोड़ा शू है। इसका प्राइस लगभग 500 रुपीज़ है और उससे हल्का ज़्यादा है। तो ये बहुत अच्छी शू है। मैं अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू आपके सामने करूँगा। देख सकते हैं ये बॉक्स कंटेंट है। तो चलिए बिना टाइम गवाए, आप देख रहे हैं कि टेक्निकल किंग मैं अखलाक। तो चलिए बिना टाइम गवाए वीडियो को स्टार्टिंग करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम बॉक्स कंटेंट को देख लेते हैं। देखिए ये अमेज़न से परचेस किया गया, देख सकते हैं कुछ लोगों, और ये अमेज़न में बहुत अच्छे से पैकेज हो गया है। और ये रनिंग शू के लिए एक नंबर ही है और आप स्पोर्ट भी आराम से खेलते हैं, जो कि राशिद खान को आप IPL में देखते होंगे ये शू पहन के खेलते हैं। आप ध्यान से देखिएगा, IPL हो रहा है जो कि। तो देखिए निविया का कुछ लोगो बॉक्स पे लिखा हुआ है और इसको हम बाहर लाते हैं। और ये कुछ इसके अंदर आपको कुछ नहीं मिलता है, एक कागज़ मिल जाता है, जो कि देख सकते हैं ये कागज़ आप रिटर्न करवाने में आपको काम आ सकता है। आप अगर रिटर्न करवाना चाहते हैं तो इसमें दिया जाता है। देख सकते हैं इसमें कुछ प्राइस दिया गया है, 500 कुछ रुपीज़ है और इसका प्राइस डिक्रीज और इंक्रीज होते ही रहता है। तो चलिए इसके अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू, जो अनबॉक्सिंग तो हो चुका है तो रिव्यू करेंगे। और निविया का कुछ लोगो स्टेप आउट एंड प्ले देखिए लिखा हुआ है। रनिंग भी कर सकते हैं और खेल भी सकते हैं। और फेसबुक का कुछ दिया गया लिंक, उसके बाद रनिंग ऊपर में शो कर रहा है, रनिंग लिखा हुआ और कुछ वार्निंग का चिन्ह और कुछ देख सकते हैं। ये इस तरफ दिया गया इसका प्राइस, जो कि आप अगर दुकानें लेते हैं तो 999 में मिलेगा, लेकिन आप ऑनलाइन मंगाते हैं तो आपको 500 से 600 के अंदर आपको मिल जाएगा। और साइज़ दिया गया हर साइज़ में ये 6 नंबर का, और उसका कुछ मिल जाता है टाइटल और ये हल्का सा मतलब सुराख और ये कुछ दिख रहा है। तो ये देख सकते हैं ये बिल्कुल राशिद खान की तरह शू है एकदम। तो ये ब्रांडेड है निविया का, जो आपको कम ही मतलब मिनिमम प्राइस में आपको मिल जाता है। तो चलिए इसको हम बाहर कर लेते हैं। बाहर करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस दिखता है और ये दोनों शू एक जोड़ा शूज़ देख सकते हैं। तो ये कुछ अंदर ग्रिप और ये बाहर में इसके अंदर कागज़ डाला हुआ है ताकि ये शू लाने में टाइट रहे। और निविया का लोगो ऊपर में दिया गया है और एन टाइटल, और ये कुछ मिल जाता है पीछे भी निविया का लोगो लिखा हुआ ब्रांडिंग। उसके बाद पीछे मिल जाता है आपके मतलब ग्रिप, जो कि बहुत ही तगड़ी ग्रिप है। आप अगर रनिंग करते हैं या क्रिकेट खेलते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छी साबित होने वाली ये शू, जो कि आगे में देख सकते हैं अगर यॉर्कर भी लगाती है बहुत मजबूत आगे दिख रहा है। और ये शाइनिंग के साथ जूता बहुत ही चमकीला नज़र आ रहा है। मैं बहुत सारा जूता अनबॉक्सिंग रिव्यू किया हूँ, तो ये कुछ मिल जाता है सर्फ साफ़ करने के लिए और कुछ अंदर में कागज़। तो मैं सबका ऑनेस्ट रिव्यू दूंगा। और कुछ अंदर दिया गया निविया का मतलब इसके अंदर, और रनिंग का कुछ अंदर भी दिया गया है। ये स्पेशल रनिंग के लिए, लेकिन आप क्रिकेट भी आसानी से खेल सकते हैं। और ये लेस मिल जाता है, क्योंकि लेस बहुत ही अच्छी मुलायम सॉफ्ट है, बहुत लंबी है, ताकि आपको दिक्कत ना होगी। और मैं आशा करता हूँ ये बहुत ही अच्छी हॉनेस्ट रिव्यू के साथ बहुत अच्छी है। लेकिन अगर इसकी सोल देखा जाए नीचे की तो हल्के से लग रही है। फिर भी अगर आप इतना मिनिमम प्राइस में लेते तो बहुत अच्छी है ये। तो चलिए हम दूसरे शू देख लेते हैं। तो दूसरा शू भी ऐसा ही है जैसा आप पहला शूज़ देखे हैं। तो इसमें भी आपको सेम चीज़ मिल जाता है, बिल्कुल सेम। तो मैं आशा करता हूँ बहुत अच्छी वीडियोस गई है। तो आप ज़रूर प्लीज़ एक लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। मेरे चैनल नहीं सब्सक्राइब, मैं ऐसा वीडियोस लाता रहता हूँ क्रिकेट का और टेक्निकल का। तो आपको कैसा लगे जरूर कमेंट करें। और मैं आपको एक स्लो मोशन वीडियोस दिखाता हूँ, अगर आप लेना चाहते हैं तो क्लिक करके डिस्क्रिप्शन टाइटल पे क्लिक करके डिस्क्रिप्शन से लिंक देख सकते हैं। तो आपको मैं देख सकते हैं ये स्लो मोशन का मैं वीडियोज़ दिखा रहा हूँ। ये स्लो मोशन जो है आप आराम से देखिए, मैं किया हूँ स्लो मोशन ताकि आप देख लें अच्छे से, ताकि आपको भी अच्छे से पता चल जाए। फ्रेंड्स, आप देख ही रहे हैं स्लो मोशन, बहुत अच्छी वीडियोस बना है और मैं अपने मोबाइल से शूट किया हूँ और मैं काइन मास्टर से थोड़ा धीरे कर दिया हूँ। और आप अगर लेना चाहते हैं तो आप मेरे टाइटल पे क्लिक करें और डिस्क्रिप्शन में जाए, मैं अमेज़न का एफिलिएट लिंक दिया हुआ हूँ, आप उस पर क्लिक करके ऑर्डर कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी मतलब दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। थैंक्स फॉर